अटूट दोस्ती, कुत्ता और खरगोश की दिल छू लेने वाली कहानी। एक समय की बात है, घने जंगल में एक प्यारा सा कुत्ता और एक नन्हा खरगोश गहरे दोस्त बन गए। उनकी दोस्ती इतनी मजबूत थी कि कुत्ता हमेशा खरगोश की रखवाली करता और बदले में खरगोश भी उसके साथ खुलकर खेलता और खुश रहता। एक दिन जंगल में एक खतरनाक शिकारी आ गया। उसने खरगोश को निशाना बनाया, लेकिन तभी बहादुर कुत्ते ने अपनी जान की परवाह किए बिना खरगोश को बचा लिया। इस घटना के बाद से उनकी दोस्ती और भी गहरी और अटूट हो गई। अगर आपको जानवरों के ऐसे दिल छू लेने वाले किस्से पसंद हैं, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और प्यार भरी इस दुनिया का हिस्सा बनें।